have stuck in the rain of Jakarta, Indonesia. Oh my God, it's so much raining. हेलो एवरीबॉडी, लव फ्रॉम इंडोनेशिया। इस वक्त आपका भाई इंडोनेशिया के शहर जकार्ता के अंदर मौजूद है और मेरे पीछे देख सकते हैं कि MRT का स्टेशन है जनाब। मैं ना घर से निकला था एक बंदे से मिलने के लिए, तो इतना ज़्यादा सनी डे था, इतनी ज़्यादा गर्मी थी कि मैंने सोचा कि चलो जैकेट तो मैं पहन ही लेता हूँ, क्योंकि इंडोनेशिया के वेदर के ऊपर कोई भरोसा नहीं किया जा सकता। और वही बात हुई है कि मैं देखें MRT के स्टेशन से बाहर निकला हूँ, इतनी तेज़ बारिश हो रही है, अभी मैं इधर फंस गया हूँ। मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं क्या करूँ। भाई बंदा वहाँ पर मेरा वेट कर रहा है और मेरे पास ना छतरी है ना कुछ है, और यहाँ पर मैं ग्रैब भी नहीं बुला सकता। मुझे नहीं समझ आ रही कि मैं क्या करूँ। ये आप देख रहे हैं कितनी ज़्यादा बारिश हो रही है, और ये इतनी अनएक्सपेक्टेड बारिश थी कि कोई पता नहीं। वो देखो वो सामने जो लड़की आ रही है उसने भी बेचारी ने छतरी नहीं ली हुई, बारिश में भीगती हुई आ रही है। बाकी सारे लोग जो है ना वो छतरियाँ लेकर चल रहे हैं। और ये देखें जनाब के जकार्ता की बिल्डिंग्स कितनी प्यारी हैं, और मौसम बड़ा ज़बरदस्त बन गया हुआ है। ये कि अगर मैं जाता हूँ ना तो मेरे जूते ऑलरेडी गीले तो हो गए हुए हैं, लेकिन ये कभी जाना ही होगा, क्योंकि यहाँ पर कोई ग्रैब या गोजा कुछ भी नहीं आ सकता, क्योंकि ये एक पेडेस्ट्रियन ट्रैक है। मैंने जो ना ये देखेंगे ये MRT के स्टेशन में खड़ा हूँ, मैंने यहाँ से ना उस साइड पे जाना है। तो अभी अल्लाह का नाम लेकर चलते हैं। फिर क्या करूँ यार, मैं फंस गया हूँ। ये भाईजान देखें, आपका भाई आ गया, बारिश के अंदर निकल आया। I have stuck in the rain of Jakarta, Indonesia. Oh my God, it's so much raining. ये देख रहे हैं जनाब के कितनी ज़्यादा प्यारी बिल्डिंग्स लग रही हैं, लेकिन यह है कि यहाँ पर टाइम नहीं है, मुझे निकलना होगा। मैंने जाना है इस तरफ। ये देखें हर बंदा छतरी में जा रहा है, लेकिन आपके भाई के पास कुछ भी नहीं है। बस आपका भाई जा रहा है। यकीन करें कि यार मैं बारिश के अंदर फंस गया हूँ भाई, मैं क्या करूँ, मेरे पास कोई छतरी नहीं है, कोई कुछ नहीं है। अभी मुझे नहीं समझ आ रही कि मैं क्या करूँ। हर बंदे के पास छतरी है। अब एक तो जकार्ता इतना प्यारा लग रहा है और दूसरा नंबर मैं फंस गया। वो मुझे बताएं कि भाई यहाँ पर क्या हो रहा है, भाई कुछ भी नहीं समझ आ रही। वो मैंने जिस बंदे के साथ मिलने जाना है उसके पास भी छतरी नहीं पड़ी हुई, वो कह रहा है कि यार पैदल ही आओ, अभी पैदल जाना पड़ रहा है। बाकी आप देख रहे हैं कि रोड कितने प्यारे लग रहे हैं यार। ये भाई भी जो आ रहे हैं ना रेड कैप में, ये भी मेरे ही भाई हैं, कि इनके पास भी कोई छतरी वगैरह नहीं है। ये देखें जनाब कि कितनी प्यारी प्यारी बिल्डिंग्स हैं, और आपका भाई बारिश के अंदर चल रहा है। ओह माय गुडनेस ऑफ मर्सी, मुझे समझ नहीं आ रही कि मुझे करना क्या चाहिए। मेरे नीचे देखें जूते सारे गंदे हो गए हुए हैं, नए जूते लिए थे मैंने। देख रहे हैं कि आपका भाई जो है ना हर मोमेंट को एंजॉय कर रहा है, बेशक फंसा हुआ है। और ये देखें ये कोई गुजर ग्रैब वाले हैं, इन्होंने फुल अपना जो है ना रेन सूट पहना हुआ है ताकि रेन से बच सकें, लेकिन हमने तो सिर्फ जैकेट पहनी हुई है। हर बंदे के पास रेन सूट है। ये शापर वगैरह पहनते हैं, प्लास्टिक बैग। ये देखें वो सामने आयाना मिड प्लाजा है। ये देखें बाजी के पास भी छतरी है, हमारे पास नहीं है। ये जो देखें कि ट्रैफिक पुलिस वाला है, इसने भी पहना हुआ है। बाकी आपको देखें कि हमने ये भी दिखा दिया कि बारिश के अंदर जकार्ता किस तरह का नज़र आता है। हर बंदा यहाँ पर देखें कि साया जो लेकर बैठा हुआ छुप के हैं। भाई साहब इतनी तेज़ बारिश हो रही है कि ये देखें कि झाड़ियों का सहारा लेकर यहाँ पर मैं छुपा हुआ हूँ ताकि बारिश से बच सकूँ। मुझे नहीं समझ आ रही कि मुझे अभी क्या करना चाहिए, क्योंकि बारिश बहुत तेज़ हो रही है। इतनी तेज़ बारिश हो रही है ना कि मैं कह रहा हूँ कि यार मैंने कोई प्लान ही नहीं था कि यार बारिश होगी। इतना अच्छा मौसम था, MRT से बाहर निकलूँ तो बारिश हो रही है। अभी बस बारिश के स्लो होने का वेट करता हूँ मैं। ये इन झाड़ियों के अंदर छुपा हुआ हूँ, यही एक पनाह का मिली थी, इसके अलावा तो और कुछ नहीं मिला मुझे यार। 15 मिनट मैंने वेट किया, 15 मिनट के बाद बारिश थोड़ी सी स्लो हुई है, लेकिन अभी भी बारिश हो रही है। मेरी जैकेट देख रहे हैं पूरी गीली हो गई है, और मैंने सोचा कि यार इससे पहले कि बारिश दोबारा से आ जाए मुझे चलना चाहिए। और ये देखें कि चलते चलते आपका भाई ये आ गया। यहाँ पर ठेले लगे हुए हैं काफ़ी जगह, यहाँ पर छोटे छोटे स्टॉल लगे हुए हैं। ये स्ट्रीट फूड है, और बिल्डिंग तो डेफिनेटली हैं यहाँ। और ये मुझे लग रहा है कि छोटा सा ना कोई गंदा सा इलाका आ गया, मतलब गंदा तो नहीं कह सकते, लेकिन थोड़ा सा ना पुअर यहाँ थोड़ा सा लोअर क्लास का इलाका आ गया, जहाँ पर देखें काफ़ी छोटी छोटी दुकान बनी हुई हैं। और वो सामने आप बिल्डिंग देख रहे हैं, क्या बात है। ये ग्रीन कलर की बिल्डिंग है, बहुत ही प्यारी बिल्डिंग है ये देखें कि ये लोग यहाँ पर बारिश के अंदर सिगरेट के सुट्टे मार रहे हैं। वाह भाई, ज़िंदगी हो तो ऐसी हो, कोई परेशानी नहीं है, कोई कुछ नहीं है। यकीन करें मैं इतना ज़्यादा परेशान हो गया था ना कि आपकी सोच है कि मैंने कहा यार जकार्ता के अंदर इतनी तेज़ बारिश होती है, मैं तो भाई नहीं बचने वाला आज। लेकिन शुक्र है कि भाई बारिश थोड़ी सी कम हो गई है, नहीं तो बड़ा सीन मुश्किल हो जाना था यार। बाकी अभी यह है कि अभी टाइम आ गया, बारिश तो कम होगी। अभी जकार्ता क्यों ना बारिश के अंदर जो है ना इंजॉय करते हैं कि किस तरह का जकार्ता नज़र आता है। सारी पोल्यूशन जो है ना वो ख़त्म हो जाती है, बिल्कुल ठंडा सीन हो जाता है, और गर्मी शर्मी भी ख़त्म हो जाती है। अभी जनाब बारिश के बाद सारी पोल्यूशन तो ख़त्म हो गई है, आसमान क्लियर है, बस अभी बादल छाए हुए हैं।
रोड्स की अगर बात करूँ तो रोड्स के ऊपर जनाब पानी खड़ा हो गया हुआ है, ये देख रहे हैं आप, काफ़ी ज़्यादा गंदगी है। और बाकी अगर आसमान की बात है तो वो बड़ा खूबसूरत है। बिल्डिंग्स के अंदर से अगर आप देखेंगे तो बड़ा प्यारा सीन नज़र आ रहा है मुझे यहाँ पे। ये देखें, अभी लोग सुकून के साथ आ रहे हैं, तो पहले सब ने दौड़े लगाई हुई थी कि निकले यहाँ से। ये देखें जनाब कि ये एक मॉल है यहाँ पर, और उसके सामने ये गोजक वाले खड़े हुए हैं। आपा खबर मास, अच्छे बंदे हैं यार, मेहनत करते हैं। और इन लोगों को जो है ना टिप शिप लाजमी दिया करें, क्योंकि ये मेहनती लोग हैं, इनको चाहिए कि यार सपोर्ट करना चाहिए हमें। आप भाई जब भी ट्रैवल करता है गोजक या ग्रैब पे, तो कोशिश करता हूँ कि इनको टिप दे दूँ ताकि वो कुछ भी हो जाते हैं। और यार वो डिज़र्व करते हैं, इतनी ज़्यादा मेहनत करते हैं। देखें अभी बारिश का मौसम बना हुआ है और वो खड़े हुए हैं बारिश के मौसम में बाइक के ऊपर हैं, तो इनकी थोड़ी सी ना हेल्प करनी चाहिए, क्योंकि ये वो लोग हैं जो भीख नहीं मांगते लेकिन मेहनत करते हैं। तो मेहनती लोगों को अगर हम सपोर्ट करेंगे तो डेफिनेटली भिखारियों का हाथमा होगा, बैगिंग को डिस्करेज किया जाएगा और लोग मेहनत करेंगे। और जनाब पैदल चलते चलते ये देखें हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं, जहाँ पर ये देखें कि छोटी मोटी गाड़ियाँ हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट है। इस तरह की पब्लिक ट्रांसपोर्ट के ऊपर मैंने पहले कभी सफ़र नहीं किया हुआ। और ये देखें कितनी ज़्यादा यहाँ पर सीढ़ियाँ हैं। वो देखें कि एक छोटा सा रिक्शा भी है, टुक टुक, वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट खड़ी हुई है। और ट्रैफिक जैम होने का भाई आगाज़ हुआ चाहता है यहाँ पर, क्योंकि बारिश के बाद जकार्ता के अंदर हमेशा ट्रैफिक जैम हो जाता है। और ये एक गंदा नाला है भाई साहब। ये जनाब देखें कि हमने रोड को क्रॉस किया और यहाँ पर ट्रैफिक फुल जैम हो गया हुआ है। ये बच्चे देखें अंदर इशारे कर रहे हैं, आपा खबर, वरने के आपा खबर वो कह रहे हैं यस। देख रहे हैं कितनी किस्म की गाड़ियाँ यहाँ पर। ये जनाब देख रहे हैं जकार्ता के अंदर प्रायोरिटीज़, मैंने हमेशा बात किया कि यहाँ पर देखें कि ये पेडेस्ट्रियन ट्रैक्स लाजमी बनाए जाते हैं, जो मर्जी हो। जब भी देखें बारिश हो रही थी, अगर ये ना होता तो हमने कहाँ से चलना था। यहाँ पर भी ट्रैफिक देखें सही चल रही है, बारिश के अंदर लोग आ रहे हैं जा रहे हैं। और यहाँ पर अगर बात करें तो वो ऊपर कुछ अपार्टमेंट्स हैं, और ये पता नहीं क्या इंडोनेशियन रेस्टोरेंट, ये कोई एक रेस्टोरेंट है। ये चेक करें जनाब, ब्लू बर्ड जा रही है। ये देखें कि ये ब्रांडो सुसंतो, ये यहाँ पर इलेक्शन हो रहे हैं, तो ये इलेक्शन की कैंपेन मुझे लगता है इतनी छोटी छोटी गाड़ियों के ऊपर की जा रही है। ये एक कैंडिडेट है यहाँ पर इंडोनेशिया के अंदर जो इलेक्शन हो रहे हैं, ये फरवरी के अंदर इलेक्शन होंगे। मुझे बताएं कि मैं किसको सपोर्ट करूँ यार, मुझे तो पता ही नहीं। मैं सोच रहा हूँ कि मैं ना इंडोनेशिया की जो पॉलिटिकल हिस्ट्री है ना, और ये जो अभी पॉलिटिकल सिनेरियो है, इसको स्टडी करूँ, और मुझे भी चाहिए कि मैं किसी एक बंदे को सपोर्ट करूँ। नहीं भाई, आपका भाई तो ए पॉलिटिकल है, किसी को भी सपोर्ट नहीं करना। आई जस्ट वांट के वो बंदा इंडोनेशिया का प्रेसिडेंट बने जो इंडोनेशिया के लोगों की वेलफेयर के लिए काम करे, जो काम करे इंडोनेशिया की तरक्की के लिए, इंडोनेशियन डेवलपमेंट के लिए काम करें। तो देख रहे हैं जनाब ट्रैफिक ही ट्रैफिक और बाइक ही बाइक है। ये पीछे देख रहे हैं एक हॉलैंड बेकरी है, यहाँ पर मेरा दोस्त है जिसको मैंने मिलना है यहाँ पर। तो आपको मैंने दिखाया कि किस तरह मैं बारिश के अंदर फंस गया हुआ था, और आखिरकार बचता बचाता छुपता छुपाता मैं यहाँ पर पहुँच गया हूँ। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, और मुझे कोई रिकमेंडेशन दें, सजेशन दें कि किस तरह बारिश से बचा जा सकता है भाई जकार्ता के अंदर। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें भाईजान, आपकी मेहरबानी है। ओके जनाब, आकू चिंता इंडोनेशिया। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक अपना बहुत बहुत ख्याल रखें। संपाई जुम्बा लगी, बाय बाय।